ولا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم ثبت جلالك وأجر الحق على لساني، رب اشرح لي صدري وأعلم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الشيطان الرجيم، الرحمن الرحيم. ما قصد من بعد ذلك كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر من النار، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. فتطمعون ثم قد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. بڑوں کے بعض برے اعمال کا تذکرہ ہوا، اور وہ برے اعمال کون کون سے تھے؟ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ سے عہد کے اللہ تعالیٰ کے احکام کو ماننے کے اندر جو ہے وہ بہانے بنانا اور ہیلے کرنا، پر کا جو ہے وہ کسی کا جرم کسی اور پر تھوپ دینا، جو ہے وہ طرح ہے بڑوں کے جرائم کی وجہ سے بڑوں کے جرائم کی چھوٹوں میں منتقلی، یعنی کہ بڑے میاں تو بڑے میاں چھوٹے میاں، سبحان اللہ، بڑے تو جو تھے جو تھے ان کی جو قباحتیں تھیں وہ بھی کسی سے نہیں تھی، تمہارے دل بھی سخت ہو گئے کا یہ ان سابقہ بڑوں کے جرائم کے بعد، کل حجارتی اور یہ جو دل ہیں یہ پتھروں کی طرح ہیں، او اشد قسوہ یا پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں، کیونکہ بعض پتھر جو ہوتے ہیں ان میں بھی کچھ ایسے پتھر ہوتے ہیں جن کے اندر نرمی پائی جاتی ہے، اور پتھروں میں سے بھی بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اندر فائدے ہوتے ہیں، لیکن تمہارے دل جو ہیں پتھر کیا پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں، کیونکہ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، کیونکہ پتھروں میں سے بھی بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے چشمے پھوٹ پڑتے ہیں، پانی بہت زیادہ پانی جو ہے وہ ان میں سے پھوٹ پڑتا ہے، نکل پڑتا ہے، اور وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، اور بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں کہ جب وہ پھٹتے ہیں یا ٹوٹتے ہیں تو ان میں سے کچھ پانی جو ہے وہ بہ نکلتا ہے تھوڑی مقدار میں، اور وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ اللہ کی خشیت کی وجہ سے گر پڑتے ہیں، پتھر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی خشیت کی وجہ سے گر پڑتے ہیں، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، یعنی کہ پتھر بھی بعض دفعہ ان کے اندر سے نہریں جاری ہو جاتی ہیں، بعض دفعہ وہ پتھر جو ہے ان کو توڑا جائے تو ان کے اندر کچھ نہ کچھ پانی موجود ہوتا ہے، یا پھر وہ پتھر جو ہے ان کے اندر اللہ تعالیٰ کی خشیت کی وجہ سے ان کے اوپر کوئی ظاہری اثر جو ہے وہ مرتب ہو جاتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ایک انسان کا دل ہے وہ ایسا سخت ہو جاتا ہے کہ انسان کی آنکھ سے نہ ہی آنسو بہتے ہیں اور نہ ہی اس کے دل کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہوتا ہے، اس کی ظاہری حالت میں کوئی تبدیلی واقع ہے، تو اس لیے کہا کہ تمہارے دل جو ہیں وہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں، واللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے۔ اب آگے جو ہے وہ یہود کے پانچ گروہوں کا تذکرہ ہوگا اور اس کے ضمن میں ان کی پانچ خباستوں کا تذکرہ بھی ہوگا یہود کے، اور اب جو ہے وہ ان یہود کا تذکرہ ہونے لگا ہے۔ سوال کیجیے۔ پوچھئے جی سر، آپ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ تقویٰ، خشیت اور اسی طرح جو مختلف ورڈز ہوتے ہیں ان کی ڈفرینٹ معنی ہوتے ہیں، تھوڑی باریکیاں ہوتی ہیں، تو ادھر خشیت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایکچولی خشیت کسے کہتے ہیں؟ میں ان شاء اللہ یہ اس کو تھوڑا سا دیکھ کے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے؟ ابھی فوری طور پہ میرے ذہن میں، ان شاء اللہ میں دیکھ کے تو پھر بتاؤں گا۔ جی سر، جزاک اللہ۔ أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ وَيُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ اب جو ہے وہ یہود کے گروہوں کا تذکرہ ہے، جہاں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا مومنوں کو، مسلمانوں کو خطاب ہے کہ تم ان سے ان کے ایمان کی امید رکھتے ہو، تم یہ توقع رکھتے ہو ان سے کہ یہ تمہارے اوپر تمہاری بات کو مان لیں، تمہاری بات کو تسلیم کر لیں، حالانکہ ان کا کردار تو ایسا ہے جیسا کہ ابھی اس آیت میں ذکر ہوگا،
तो अफा तत्मऊना का रूट वर्ड क्या है, मादा क्या है इसका? तामीन आइन। तामीन आइन बारकुल्लाहि। तमा ठीक है, तमा जिस तरह हम कहते हैं कि तमा रखना उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। क्या तुम तमा रखते हो, क्या तुम इस बात की हिर्स और ख्वाहिश रखते हो कि ये तुम्हारी बात को मान लें, हालांकि युक्मिनूलकुम ये तुम्हारी बात को मान लें, हालांकि वक़द कान फरीकुम मिनहुम यस्मऊना कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बादि मा अक़लू। हालांकि इनमें से एक ग्रोह ऐसा भी है कि जो कि अल्लाह ताला का कलाम सुनते थे और सुम्मा युहर्रिफूनहु फिर उसमें जो है वो तहरीफ करते थे, उसमें जो है वो तहरीफ करते थे, मिन बादि मा अक़लू बाद इसके कि उसके माना को समझ चुके होते थे, उसके माना को जान चुके होते थे, वहुम यालमून और वो ये जानते होते थे कि इसकी असल मुराद क्या है, कि असल मुराद क्या है। जरा बताइएगा कि यहाँ पर तहरीफ मानवी है या तहरीफ लफ्जी है? सर तहरीफ तहरीफ लफ्जी है। आप बताइए। तहरीफ मानवी है। सर आगे है ना कि हालांकि वो इसको जानते होते थे, मा अकलू हुआ हम यालमून। हाँ यानी कि यहाँ पर जो है युहर्रिफूनहु मिन बादि मा अकलू उसका असल माना समझ लेने के बाद उसमें तहरीफ करते थे, मतलब यह है कि यहाँ पर उस जो तहरीफ कर रहे हैं वो उसके अल्फाज में तहरीफ नहीं कर रहे बल्कि उसका असल माना और मुराद है उसमें उसमें तब्दीली कर रहे हैं। ठीक है, समझ आ गई। यहाँ पर तहरीफ मानवी का तज़किरा है। जी वाज़े है जी सर। अच्छा अब एक दूसरा ग्रोह, तो ये इनकी पहली कबाहत क्या है, तहरीफ मानवी करना। अब इनका दूसरा ग्रोह वो है, ओ यहूद जो के धोखा देने के लिए ईमान का इजहार करते थे। क्या यानी कि जहां पर सूरत बकरा के शुरू में आयत नंबर 14 निकाले था, आयत नंबर 14 सॉरी 13 बल्कि नहीं सॉरी 14 ही है, वइजा लकुल लजीना आमनु قالوا آمنا واذا خلو الى شياطينهم قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون। इसलिए आपने यहाँ पर जिन मुनाफिकीन का तज़करा है ये वो मुनाफिकीन है जो औस और खजरज के लोग थे जो ईमान ले आए थे। ठीक है, यहाँ पर उन मुनाफिकीन का तज़करा है। यहाँ पर वइज़ा लकुल लदीना आमनु क़ालू आमन्ना, यहाँ पर कौन से मुनाफिकीन का तज़करा है? यहाँ पर उन मुनाफिकीन का तज़करा है जो असल में यहूद थे लेकिन ईमान वालों को धोखा देने के लिए ईमान का जो है उन्होंने इजहार किया, तो यहाँ पर उनका तज़करा है। وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, जब अचानक आमना सामना हो जाता है ईमान वालों से तो قَالُوا آمَنَّا तो कहते हैं हम तो ईमान वाले हैं। وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ और जब अकेले होते हैं, प्राइवेट मीटिंग्स होती है, بَعْضُهُمْ इन बाज मुनाफिकीन की, إِلَى بَعْضٍ अपने बाज बड़ों के साथ। वाज़े है, पहले बाज से मुराद कौन है? जो इनके आम लोग, आम मुनाफिकीन, और दूसरे बाज से मुराद कौन है? इनके बड़े, इनके जो लीडर्स हैं। तो कालू ये लीडर कहते हैं, ये बड़े जो हैं, ये इनके सीनियर्स जो हैं वो कहते हैं, अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, तुमने कहीं इन ईमान वालों को वो बातें तो नहीं बता दी, बिमा फतहल्लाहु अलैकुम जो अल्लाह ने तुम्हें बताई हैं, कहीं तुमने ईमान वालों को ये बता तो नहीं दिया जो चीजें अल्लाह ने तुम्हें तौरात में बताई हैं कि आखिरी नबी जो होगा उसके ये औसाफ होंगे, कहीं तुमने ईमान वालों को ये तो नहीं बता दिया कि कहीं ऐसा ना हो कि अगर तुम ये बता दो तो लियुहाज्जुकुम बिही कि ये ईमान वाले झगड़ा करें तुम्हारे साथ इस चीज के जरिए, इस बताने के साथ, इन दरब्बिकुम तुम्हारे रब के सामने। यानी कि जब ये अपने बड़ों से मिलते थे तो वो बड़े जो है वो इनको कहते थे कि कहीं तुमने ईमान वालों को उन बातों का बता तो नहीं दिया कि जो तौरात के अंदर इस नबी के औसाफ मौजूद हैं, कहीं तुमने ईमान वालों को उनके बारे में खबर तो नहीं दे दी, अगर तुमने ईमान वालों को उसके बारे में खबर दे दी तो कल क़यामत के दिन ये ईमान वाले अल्लाह ताला के सामने तुम्हारे से झगड़ेंगे कि ऐ अल्लाह इनको पता भी था कि इस नबी के ये औसाफ हैं और इन्होंने इस नबी को पहचान भी लिया था उसके बावजूद ये उस नबी पर ईमान नहीं लाए। ठीक है, तो ये इस्तफहाम है लेकिन ये इस्तफहाम कौन सा है? इस्तफहाम इनकारी है, यानी कि वो सवाल कर रहे हैं और मुराद उनकी क्या है कि ऐसा मत करना,
ऐसा मत करना कि कहीं तुम ईमान वालों को सारी बातें बता दो कि जो कुछ हमारी तौरात में मौजूद है, ईमान वालों को तुम बता दो कि वाकई तौरात के अंदर तो इस नबी के ये औसाफ हैं। अगर तुमने ये बता दिया तो तुम जो है वो कल क़यामत वाले दिन ये अल्लाह ताला के सामने तुम्हारे से झगड़ेंगे। अफला ताकिलून के, और ये भी उन्हीं का कलाम है उनके बड़ों का, कि क्या तुम्हें अकल नहीं है। अतफालून अजालिका फला ताकिलून, क्या तुम ऐसा करते हो और तुम्हें अकल नहीं है? तो उसका जवाब अल्लाह ताला ने जिक्र किया जजर, अगली आयत में जजर है। अवला यालमूना अयकूलूना जालिका वला यालमूना, क्या ये इनके जो बड़े हैं ये ऐसी बातें करते हैं और इनको क्या पता नहीं है कि अन्नल्लाह यालमु मा युसिरून वमा युलिनून, कि अल्लाह तो उन तमाम चीजों को जानता है जिन चीजों को ये छुपाते हैं उनको भी और जिन चीजों को ये जाहिर करते हैं तो भी, अल्लाह ताला इन तमाम चीजों को जानने वाला है। चलिए अब हम नमाज पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह, और नमाज के बाद फिर से नमाज पढ़ के फौरन आ जाए इंशाल्लाह ताकि अपना सबक आगे चला सके। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहु ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तमिल लिसानी यफ़क़हु क़ौली। सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो यहाँ पर उन पर जजर हुआ, तरह की बातें करते हो तो मुसलमानों के सामने इस तरह की बात अगर नहीं भी करेंगे तो क्या अल्लाह जो है वो जानता नहीं है जिस चीज़ को छुपाते हो? अल्लाह उसको भी जानता है जिस चीज़ को तुम जाहिर करते हो, अल्लाह उसको भी जानता है। तो अवला यालमूना अन्नल्लाह यालमु मा युसिरून वमा युलिनून, अब इनके तीसरे ग्रोह का तस्करा है और ये वो अनपढ़ लोग हैं जो सिर्फ अपने बड़ों की हर बात के ऊपर जो है वो लबैक कहते हैं, और ये इनका तीसरा जुर्म भी है, तीसरा ग्रोह भी है और जुर्म। और तीसरा ग्रोह इनमें से ऐसे अनपढ़ लोगों का है कि ला यालमून अल किताब, नहीं जानते ये किताब से कुछ भी, किताब के बारे में कुछ भी नहीं जानते। इल्ला अमानी, ये अमानी के माना दो इसके माना है। एक इसका माना होता है आरजुएं, उमनियतुन की जमा होती है, उमनियतुन की जमा अमानी यानी कि आरजुएं। तो उस सूरत में इसका माना ये बनता है कि वमिनहुम युना ला यालमून अलकिताब, ये इनमें से जो अनपढ़ लोग हैं वो किताब के बारे में कुछ भी नहीं जानते मगर सिर्फ आरजुएं इनके बड़ों ने इनको बता दिया है कि तुम्हें जो है वो परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, जो अल्लाह ताला के तुम अल्लाह ताला के पसंदीदा लोग हो और तुम्हें जो है वो जहन्नम की आग नहीं छुएगी और इस तरह की जो दीगर आरजुएं हैं और जो इस तरह के दीगर जो है वो बातें हैं ये सिर्फ उन्हीं बातों को जानते हैं, इसके अलावा ये कुछ नहीं जानते। ये तर्जुमा उस में है, अगर हम अमानी का क्या तर्जुमा करें आरजुएं। وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ, और नहीं है ये लोग मगर सिर्फ अंदाजे लगाते हैं, सिर्फ जन पैरवी करते हैं। दूसरा माना क्या है? उस सूरत में अमानी का माना होता है तिलावत, तिलावत माना में भी कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है। तो उस सूरत में क्या माना है? وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ, और इनके अंदर बाज अनपढ़ लोग भी हैं कि ला يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِي, वो किताब के मानी और मफाहीम को नहीं जानते मगर सिर्फ तिलावत करना जानते हैं। وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ, और नहीं है वो मगर सिर्फ अंदाजे लगाते हैं, अंदाजों की और अटकल की जो है वो पैरवी करते हैं। ठीक है, यानी कि इस सूरत में अगर हम इसका माना करें तिलावत का तो उस सूरत में फिर कौन लोग मुराद हैं? वो जिन्होंने सिर्फ नाजरा पढ़ा है और किताब के मानी और उनके उसके मफाहीम क्या है उसके बारे में वो कुछ जानते नहीं है और जो उनके बड़े उनको बता दें उसकी वो पैरवी करते हैं। अब चौथे ग्रोह का तज़किरा और उसके लिए जजर। फ़वैलुन लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताबा बिअयदीहिम, बस बर्बादी है उन लोगों के लिए जो यक्तुबूनल किताबा बिअयदीहिम, जो लिखते हैं अपनी तरफ से अपने हाथों से लिखते हैं मक्तूब को। सुम्मा यकूलूना हादा मिन इंदिल्लाह, और फिर क्या कहते हैं कि ये तो अल्लाह की तरफ से है। जी ये तहरीफ की कौन सी किस्म है? अपनी तरफ से कुछ लिख के, जी बताइए। ये लफ्जी है ना, ये तहरीफ है लफ्जी, ठीक है।
पहले जो है वो तहरीफ मानवी का तस्करा था, अब यहाँ पर तहरीफ लफ्जी का तस्करा है। फवैलुन लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बि अयदीहिम, बर्बादी है उन लोगों के लिए जो अपने हाथों से लिखते हैं मकतूब को। सुम्मा यकूलूना, फिर ये कहते हैं हाज़ा मिन इंदिल्लाह, ये तो अल्लाह ताला ने फरमाया है, और ऐसा क्यों करते हैं? लियश्तरू बिही तमनन कलीला, ताकि उसके बदले थोड़ा सा फायदा दुनिया का हासिल कर लें। तो फवैलुन लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम, और बस इनके लिए बर्बादी है वजह से कि कोई के हाथों ने लिखा, और वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून, और उस इस वजह से भी बर्बादी है कि जो इन्होंने इस झूठ बोल के जो माल इकट्ठा किया और माल कमाया उसकी वजह से भी इनके लिए बर्बादी और तबाही है। पांचवा इनका जुर्म, वकालू लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामन मअदूदा, और ये कहते हैं कि लन तमस्सना नारु, हरगिज हरगिज हमें आग नहीं छुएगी, इल्ला अय्यामन मअदूदा, हाँ अगर जाना भी पड़ा तो चंद दिन के लिए जाएंगे, बाकी हमें कोई परेशान होने की है। ठीक है, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के जो है वो खुद ऐसा कहते थे, बल्कि हदीस के अंदर भी तज़किरा है कि वो उन्होंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जहर दिया था, जब आप अलैहिस्सलाम ने उसे पकड़ा और उनसे तफ्तीश की और उनसे पूछगछ की तो उन्होंने भी यही बात कही थी कि अगर हमें जन्नत जहन्नम में जाना भी पड़ा तो हम आर्जी तौर पर जाएंगे और उसके बाद हमारी जगह जो है वो आप लोग ले लें। तो ये इनके अंदर जो है वो आम नजरिया था कि यहूद जो है ये अल्लाह ताला के जहन्नम में नहीं जा सकते, और अगर जाना पड़ा तो आर्जी तौर पर जाएंगे कुछ अर्से के लिए, बाकी कोई ऐसी बात नहीं है, परेशानी वाली कोई बात नहीं है। ये अकीदा जो है वो हमारे यहाँ पाया जाता है मुसलमानों में। जी सर, ये आप लोगों ने कभी सुना है? ये यहाँ पर मुसलमानों से अकीदा सुना है आप? बाकी लोग भी बताएं क्या आया है। जी सर सुने, ये वहीं से इसका इसकी जो रूट्स हैं ये उनका तस्करा हो रहा है कि ये अकीदा कहाँ से आया। माशाल्लाह बहुत पुराना अकीदा चलता हुआ है, अकीदे में हमारे सलफ सालिहीन। चलिए, وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً, اور یہ کہتے ہیں ہمیں ہر آگ نہیں چھوئے گی مگر صرف چند دن, ٹھیک ہے وہ بھی اگر کھانا پڑا تو۔ قُلْ, اے نبی آپ کہہ دیجئے, اتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا, لفظی معنی تو یہ ہے کہ کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد کر رکھا ہے, کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد کر رکھا ہے, اور اگر عہد کر رکھا ہے تو فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ, تو پھر تو اللہ ہرگز اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا۔ کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد کر رکھا ہے, اگر تمہارا اللہ سے کوئی عہد ہے تو پھر تو اللہ اپنے وعدے کی نافرمانی وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا۔ لیکن یہاں پر عہد سے مراد کیا ہے؟ کلمہ توحید, لا الہ الا اللہ, عہد سے مراد یہاں پر کلمہ توحید ہے۔ قل اتخذتم عند اللہ عہدا, کیا تم نے کلمہ توحید کا اقرار کر کے اللہ سے یہ عہد کر لیا ہے کہ اگر ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں جاؤ گے, کہ وہ چیز جو انسان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جانے سے مانے اور رکاوٹ بنتی ہے وہ کلمہ توحید ہی ہے, وہ کلمہ توحید ہی ہے, کہ کلمہ توحید اگر انسان کے پاس موجود ہو, اس کی توحید میں خلل نہ ہو, وہ شرک سے محفوظ ہو, تو اگر اس کے ساتھ کچھ کبیرہ گناہ بھی ہوں گے تو اللہ یا تو اس کو ویسے معاف کرے گا, یا پھر وہ بندہ اپنے گناہوں کی سزا بھگت کے جہنم سے جو ہے وہ بالآخر جنت میں پہنچ جائے گا۔ یہ جو بات ہے کہ لن تمسن النار الا ایام معدودہ, یہ تو وہی اسی صورت میں کہی جا سکتی ہے جب ایک انسان توحید کے اوپر پوری طرح قائم ہو۔ تو اے یہودیوں ذرا بتاؤ کہ کیا تم نے یہ توحید کا اقرار کر کے اللہ سے عہد کر رکھا ہے؟ اگر تم نے ایسا کر رکھا ہے تو فلن یخلف اللہ عہدہ, پھر تو اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا۔ لیکن بات یہ ہے کہ کوئی عہد تم نے تمہارے پاس کوئی عہد یا کلمہ توحید تو موجود نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ بل تقولون علی اللہ ما لا تعلمون, ہم یہاں پر بل میں ہیں, بل تقولون علی اللہ ما لا تعلمون, بلکہ تم اللہ پر وہ جھوٹ باندھتے ہو جس کے بارے میں تمہیں کوئی علم اور تمہارے پاس اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے, تم اللہ پر جھوٹ باندھتے ہو۔ یہ قال یقول جو ہوتا ہے جب اس کے ساتھ علی استعمال ہو, علی جب ساتھ استعمال ہو تو یہ کسی پر جھوٹ باندھنے کے معنی میں آتا ہے, پر جھوٹ باندھنا۔
किसी के बारे में झूठ बोलना, ठीक है। तो बल तम तकूलूना अलल्लाही, यानी कि तुम अल्लाह पर झूठ बांधते हो, मा ला तालमून, उस चीज का कि जिसके बारे में तुम्हारे पास कोई यकीनी दलील मौजूद नहीं है। बात समझ आ गई। अब जरा पिछले जहां पर पिछला खिताब खत्म हुआ था, पहला खिताब, उसकी आखिरी आयत निकालें, जरा आयत नंबर 62 निकालें और जरा वो देखें, आयत नंबर 62। इन्नल लदीना आमनू वल लदीना हादू वन नसारा वस साबीईन मन आमना बिललाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। चाहे इन्नल लदीना आमनू वल लदीना हादू कोई भी हो, वो ईमान का दावा करने वाले हो, वो यहूदी हो, वो ईसाई हो, वो सितारा परस्त हो, कोई भी हो, जो कोई भी ईमान लाएगा आखरत पर, अल्लाह पर ईमान लाएगा, अमल सालेह करेगा, तो उसके लिए फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये यहाँ पर पहले खिताब का इख्तिताम हुआ। अब जरा इस आयत को देखें जहाँ पर दूसरे खिताब का इख्तिताम हो रहा है, दूसरे खिताब का इख्तिताम हो रहा है, उन आयात को देखें और फिर आपने मुझे बताना है कि इन दोनों आयात में कोई मुनासिबत है या नहीं। बला बला, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, ऐसा नहीं है जो तुम समझ रहे हो, ऐसा नहीं है जो तुम समझ रहे हो कि तुम जहन्नम में नहीं जाओगे, अगर जाओगे तो सिर्फ तुम्हें चंद दिन के लिए जहन्नम में जाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। बल्कि कायदा और कानून क्या है वो सुन लो, वो ये है कि मन का समझ सही आतन, जो कोई भी शिर्क करेगा, जो कोई भी शिर्क करेगा, वह अहात भी खती अतु, और उसका ये जुर्म उसका इहाता कर लेगा, उसका ये जुर्म उसको घेर लेगा, किस तरह, यानी कि वो इसी जुर्म की हालत में मर जाएगा। वह अहात खती अतु, उसका ये जुर्म उसका इहाता कर लेगा, क्या मतलब, मतलब ये कि मौत तक वो इसी शिर्क पर कायम रहेगा। तो फउलाइका असहाबुन नार हुम फिहा खालिदून, वो जो कोई भी हो, मन का सब सही अत, जो कोई भी शिर्क करेगा और इसी शिर्क पर उसकी मौत आएगी, तो फउलाइका असहाबुन नार हुम फिहा खालिदून, तो वो जहन्नम वाले लोग हैं, और ये इल्ला अय्याम मअदूदा वाली वाला कोई सीन नहीं है, हुम फिहा खालिदून, ये उस जहन्नम में हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। हाँ, ये तो हो गई तख़वीफ। तो बशारत क्या है, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति उलाइका असहाबुल जन्नति हुम फिहा खालिदून, और जो लोग ईमान शरई ले आएंगे, ईमान ले आएंगे अल्लाह पर, अल्लाह के रसूलों पर, किताबों पर, अल्लाह ताला की नाजिल की हुई शरीयत पर, और उसके मुवाफिक अमल करेंगे, तो उलाइका असहाबुल जन्नति हुम फिहा खालिदून, ये जन्नत वाले लोग हैं और ये हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे। आपने देखा कि उधर जो है वो क्या बात हुई थी, वहां पर ये बात हुई कि कोई भी नाम रखने से कुछ नहीं होगा, वो भी ईमान और अमले सालेह जो है वो लेकर आएगा, फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम। यहाँ पर क्या बात हुई कि बला मन कसब सय्यतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका असहाबुन नार हुम फिहा खालिदून। तो दोनों आयात में बड़ी मुनासिबत है, दोनों आयात में बड़ा ताल्लुक है, मानवी मुनासिबत है। बहरहाल यहाँ पर जो है वो जनाब दूसरा खिताब खत्म हो गया है, बनी इसराइल को दूसरा खिताब खत्म हो गया है। आगे आयत नंबर 83 से 86 तक तीसरा खिताब है, बनी इसराइल तीसरा खिताब, आयत नंबर 83 से 86 तक। अभी तक जो हमने पढ़ा है इसके हवाले से कोई सवाल अगर है तो। जी, वाजे है सबके लिए? जी सर। चलिए, आयत नंबर 83 से 86 तक तीसरा खिताब है, और इसमें चार अवामिर की नाफरमानी, चार अवामिर की नाफरमानी और चार नवाही का इर्तिकाब, चार नवाही का इर्तिकाब, इसका तस्करा होगा। चार ऑर्डर्स तो अल्लाह ताला ने इनको चार हुक्म दिए, उनकी नाफरमानी इन्होंने की और चार चीज़ों से मना किया, चीज़ों को इन्होंने किया, ठीक है, उसका तस्करा होगा। और आखिर में तख़वीफ़ होगी, तत्तिमा और तख़वीफ़, तख़वीफ़ के जरिए जो है वो इस किताब का इख्तिताम होगा। सबने नोट कर लिया? जी। वइद अखदना मीथाक बनी इसराइल ला तअबुदून इल्लल्लाह, वइद अखदना मीथाक बनी इसराइल, और जब हमने अहद लिया बनी इसराइल से कि ला तअबुदून इल्लल्लाह,
ला ताबुदून इल्लल्लाह, पहली नहीं क्या है, ला ताबुदून इल्लल्लाह, के तुम अल्लाह के अलावा की और की इबादत नहीं करोगे। ला ताबुदून इल्लल्लाह ये नफी है लेकिन नहीं के माना में है, नफी है लेकिन नहीं के माना में है। आपको नफी और नहीं का फर्क पड़ा है आपने ग्रामर में? नहीं सर, अभी नहीं पढ़ा। अच्छा चले मैं आपको बताता हूँ। एक होती है नफी, नफी होता है कि आप किसी चीज के बारे में खबर देते हैं कि ऐसा नहीं होगा या ऐसा नहीं हुआ था, तो हम कहते हैं नफी। और एक होती है नहीं, नहीं ये होता है कि आप किसी को किसी चीज से मना करते हैं, यानी कि जब आप किसी को मना करते हैं किसी चीज से तो इसको कहते हैं नहीं, लेकिन जब आप किसी चीज के बारे में बताते हैं कि ऐसा नहीं हुआ था या नहीं होगा इसको कहते हैं नफी। ठीक है, समझ आ गया? जी सर। ला ताबुदून इल्लल्लाह ये बज़ाहिर नफी है, ला ताबुदून इल्लल्लाह, तुम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करोगे, लेकिन ये नहीं के माना में है कि ला ताबुदू अहदन इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत मत करना। ठीक है, दोनों जुमलों में, दोनों माना में फर्क है ना, नफी के माना में और नहीं के माना में फर्क है, लेकिन ये इस तरह होता है, इस तरह कुरान में इस्तेमाल होता है, जिस तरह ये भी आगे सूरतुल बकरा में आएगा, वल वालिदातु युर्दिअना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, जो माएँ हैं वो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं दो साल दूध पिलाती हैं, हौलैन कामिलैन, लेकिन ये खबर है, यानी कि ये खबर है लेकिन ये ऑर्डर के माना में है कि उनको चाहिए कि 2 साल तक दूध पिलाएं, 2 साल से ज्यादा ना करें। तो ये इस तरह होता है अक्सर, कभी नफी जो है वो नहीं के माना में आ जाती है। अच्छा जी, बहरहाल ये पहली नहीं है। दूसरा हुक्म, यानी कि पहला अमर क्या है, वो बिल वालिदैन इहसाना, यानी कि वो अहसिनु बिल वालिदैन इहसाना, अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करना है, एहसान वाला मामला करना है, और किसके साथ, वदिल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन, और कराबतदारों के साथ, यतीमों के साथ और मसाकीन के साथ, इन सब के साथ एहसान वाला सलूक करना है, ये पहला अमर है। दूसरा अमर, वकूलू लिन्नासि हुस्ना, लोगों से हमेशा अच्छी बात कहनी है, लोगों से हमेशा अच्छी बात कहनी है। तीसरा अमर, वअकीमुस्सलाह, नमाज को कायम करते रहना है। चौथा अमर, वआतुज़्ज़काह, और ज़कात को अदा करते रहना है। लेकिन इस सब के बावजूद तुमने क्या किया, सुम्मा तवल्लैतुम, फिर यानी कि जब हमने तुमसे ये पुख्ता अहद लिया और फिर उसके बाद तवल्लैतुम, फिर गए तुम लोग, इल्ला क़लीलम मिनकुम, मगर तुम में से बहुत थोड़े लोग थे जो कि इस अहद पर कायम रहे, वअंतुम मुरीज़ून, और तुम एराज करने वाले थे अल्लाह ताला के हुक्म से, अल्लाह के अहकाम से पीठ फेरने वाले थे। وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ, और जब हमने पुख्ता अहद लिया तुमसे, لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ, जी ये दूसरी नहीं, لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ, एक दूसरे का खून नहीं बहाओगे, وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ, और अपने बंदों को उनके इलाकों से निकालोगे नहीं, अपने लोगों को इलाका बदल नहीं करोगे, जानते हो कि तुमने ये इकरार किया था, लेकिन तुम फिर वो लोग हो कि तुमने तक्तुलूना अनफुसकुम, अपने लोगों को कत्ल भी किया, वो तुखरिजूना फरीकम मिनकुम मिन दियारिहिम, और अपने में से एक गिरोह को उसके इलाके से इलाका बदर भी किया, और तुम तज़ाहरूना अलैहिम बिल इस्मि वल उद्वान, और तुम मदद करते हो उनके खिलाफ, अपने लोगों ही के खिलाफ मदद करते हो, बिल इस्मि वल उद्वान, गुनाह और ज्यादती करते हुए, और वइन यातूकुम उसारा तुफादूहुम, फिर अगर तुम्हारे पास कैदी बनकर वो आ जाते हैं तो तुफादूहुम, तुम उनका फिदिया अदा करते हो, बहुत नेक बन जाते हो और बहुत मुत्तकी परहेज़गार बन जाते हो कि हाँ अल्लाह ताला का हुक्म है कि कैदियों को फिदिया देके छुड़ाना चाहिए, तुफादूहुम, फिर तुम उनका फिदिया देके उनको तुम छुड़वाते हो, हालांकि वहुवा मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम, भाई अव्वलन उनको निकालना ही तुम्हारे ऊपर हराम था, तो अफतुमिनूना बिबाज़िल किताबी वतकफुरूना बिबाज़, ये चौथी नहीं है, इस्तिफ़हाम इनकारी की शक्ल में नहीं है,
افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض, کیا تم بعض کتاب پر ایمان لاتے ہو کیا تم کتاب کے بعض حصے پر ایمان لاتے ہو اور بعض حصے کا کفر کرتے ہو؟ معنی کیا ہے کہ ایسا مت کرو کہ کتاب کے بعض احکام کو تسلیم کرو اور بعض احکام کا انکار کر دو. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نے آپس میں ایک دوسرے کو قتل نہیں کرنا, آپس میں ایک دوسرے کو نکالنا نہیں ہے ان کے علاقوں سے, لیکن تم نے اپنے لوگوں کو قتل بھی کیا, اپنے لوگوں کے خلاف جو ہے وہ تم نے امداد کی ان کے علاقوں سے نکالا بھی. اب جب وہ قیدی بن کر تمہارے پاس آ گئے یا تمہارے قیدی ان کے پاس چلے گئے تو تم نے کہا کہ ہاں بھائی شریعت کا حکم یہ ہے کہ قیدیوں کو فدیہ دے کے چھڑاؤ, تو بہت نیک بن گئے ایک دم ماشاء اللہ کہ اب تمہیں شریعت کا خیال آ گیا کہ قیدیوں کو فدیہ دے کے چھڑانا ہے. تو کیا فتحونا بھی باز کتاب بھی مطلب قرونا بھی باز, کیا اللہ کے بعض احکام پر ایمان لاتے ہو اور بعض احکام کا انکار کر دیتے ہو؟ تو فما جزاء من يفعل ذلك منكم, تو بس کیا بدلہ ہے, کیا بدلہ ہے, فما جزاء کیا بدلہ ہے, من يفعل ذلك منكم, اس شخص کا کہ جو ایسا کام کرے تم میں سے, مگر الا خزي في الحياه الدنيا, مگر یہ کہ دنیا میں ہی اس کو ذلیل و خوار کر دیا جائے. تو شخص ایسا کرے یا جو قوم ایسا کرے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام میں سے بعض کو مان لے اور بعض کو چھوڑ دے, تو اس کا اس کے علاوہ اور کیا جو ہے وہ بدلہ ہے کہ وہ اس پر الا خزي في الحياه الدنيا, دنیا میں اس کو ذلت کا سامنا کرنا پڑے, اس کو رسوا کیا جائے. یہ پوچھیں سر, میں نے پوچھا تھا انہوں نے کس کو نکالا تھا, کیا اس کی کوئی ڈیٹیل آتی ہے؟ جی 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 میں بتاتا ہوں, چلا اس کا ترجمہ مکمل کر. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, اور قیامت کے دن ان کو ایسے لوگوں کو ایسا کرنے والوں کو شدید ترین عذاب کی طرف لوٹا دیا جائے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ تمہارے عمل سے غافل نہیں ہے. اصل میں یہ سین اس طرح تھا کہ مدینہ کے اندر یہود کے بڑے بڑے تین قبیلے تھے, اور جو مشرکین کے قبیلے تھے وہ دو بڑے قبیلے تھے, اوس اور خزرج. اوس اور خزرج جو ہیں ان کی آپس میں لڑائی تھی, اور یہود کے بعض قبیلوں کا تعلق اوس کے ساتھ تھا اور بعض قبیلوں کا تعلق خزرج کے ساتھ. اب جب ان کی آپس میں لڑائی ہوتی تو اپنے معاہدے کی وجہ سے یہود کے بعض قبیلے اوس کی طرف ہوتے, بعض قبیلے خزرج کی طرف ہوتے, اور پھر یہود کے بھی آپس میں جو ہے وہ آپس میں ان کے بھی مارتے ہوتے, آپس میں ان کی بھی لڑائی ہو جائے گا. اور پھر جب آپس میں لڑائی ہوتی تو ظاہر ہے آپس میں ایک دوسرے کا قتل بھی ہوتا, ایک دوسرے کے قیدی بھی بنتے, اور پھر جو ہے وہ قیدی کو دوسرے قبیلے کو فدیہ دے کر وہ چھڑوایا کرتے تھے. تو یہ اس قباحت کی طرف اشارہ ہے کہ تم نے اللہ تعالیٰ نے جو تمہارے اوپر تمہیں جو احکام دیے تھے کہ تم نے جو تمہیں احکام دیے تھے ان سے بھی تم نے پیٹ پھیرا, جن چار احکام کا پیچھے ذکر ہوا ہے. پہلا حکم وہ بالوالدین احسانا وذی القربى والیتامى والمساکین, دوسرا حکم قولوا للناس حسنا, تیسرا حکم واقیموا الصلاۃ, چوتھا حکم واتوا الزکاۃ, اور چار چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں منع کیا تھا. پہلی چیز لا تعبدون الا اللہ, لا تسفكون دماءکم, تیسرا منع جس چیز سے کیا تھا ولا تخرجون انفسکم من دیارکم, اور چوتھا کیا ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. ٹھیک ہے, تو یہ چار عوامر اور چار نواہی کا تذکرہ ہوگا. اور یہ ایک چیز میرے ذہن میں آ گئی کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی با اثر شخص جو ہے وہ کو قتل کر دینا, با اثر شخص, یہ جس طرح اس کی ایک مثال ہے وہ کچھ سال پہلے کی بات ہے, شاید آپ میں سے کچھ کو یاد ہو کہ ایک بندہ تھا ریمنڈ ڈیوس اس کا نام تھا, امریکن تھا وہ, اور اس نے لاہور میں جو ہے وہ ایک بندے کو قتل کر دیا. تو جب اس نے اس کو قتل کر دیا تو بڑا پریشر آیا پاکستان پر, امریکن تھا وہ تو پاکستان پر بڑا پریشر آیا. تو پھر انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ ہم نے مقتول کے وارثین کو دیت ادا کر دی ہے اور انہوں نے معاف کر دیا ہے, مقتول کے وارثین کو دیت ادا کر دیا اور انہوں نے معاف کر دیا ہے. یعنی کہ فوراً سے دیت کا قانون جو کہ شرعی قانون ہے فوراً سے اس کا جو ہے وہ سہارا لیا گیا. ٹھیک ہے, یہ ایک مثال ہے, یہ ایک مثال ہے اس چیز کی فتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کہ جہاں پر ہمیں یہ تو چلیں ایک بات ہے سرکاری سطح پہ یا ملکی سطح پہ, یہ ہم سب کا بھی یہی معاملہ ہوتا ہے عموماً اپنی ذاتی زندگیوں میں, کہ ہم بعض دفعہ جہاں پر ہمیں سوٹ کر رہا ہوتا ہے وہاں پر ہم اسلامی ٹچ دے دیتے ہیں, اور جہاں پر ہمیں سوٹ نہیں کر رہا ہوتا وہاں پر جو ہے وہ ہم شریعت پس پوچھ دیتے ہیں. تو یہاں پر
का तस्करा है, अफतो मिनूना भी बाज़ किताब ही वतक फुरूना भी बाज़। ठीक है, ये इस्लामी टच के बारे में यहाँ पर बात हो। तो उलाइक अल्लज़ीन अश्तरहुल हयात अद्दुनिया बिल आखिरह, ये तकदीमा है और तख़वीफ़ है आखिर में, कि ये वो लोग हैं, ये साबिका जो जराइम जिक्र हुए उन पर, उन लोगों के बारे में जिनके अंदर वो असाफ़ है उनका तस्करा है। उलाइक अल्लज़ीन अश्तरहुल हयात अद्दुनिया बिल आखिरह, ये वो लोग हैं जिन्होंने, यानी कि अब ये सबब क्या है, इन्होंने ऐसा क्यों किया, इसका सबब क्या है, इन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म को, अल्लाह ताला के अहकाम को क्यों नहीं माना, और अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों से मना किया था उनका इर्तिकाब क्यों किया। तो उसका सबब क्या है, उसका सबब दुनिया की मोहब्बत है, दुनिया को आखरत पर तरजीह देना उसका सबब है। का उलाइक अल्लज़ीन अश्तरहुल हयात अद्दुनिया बिल आखिरह, यानी कि ये साबिका खबासतों का सबब दुनिया की मोहब्बत है, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की जिंदगी को पसंद कर लिया है आखरत के मुकाबले में। जी पूछिए। सर मैंने पूछना था कि ये तो उन लोगों के लिए हुक्म है ना जो जिन्होंने तकब्बुर में आकर मतलब अल्लाह ताला के काम को मानने से सिरे से इनकारी कर दिया, लेकिन जो लोग अल्लाह के काम को मतलब सारे काम पे अमल करना चाहते हैं लेकिन ईमान की कमजोरी की वजह से नहीं कर पाते लेकिन वो करना चाहते हैं, तो क्या ये वो लोग इसमें नहीं आएंगे ना? अच्छा सवाल है, इंशाल्लाह इस पे हम बात करेंगे, ये हम जरा खत्म कर लें। उलाइक अल्लज़ीन अश्तरहुल हयात अद्दुनिया बिल आखिरह, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की जिंदगी को आखरत के मुकाबले में पसंद किया। तो अब इसका नतीजा क्या निकलेगा? फला युखफ्फ अन्हुमुल अज़ाब वला हुम युंसरून, फला युखफ्फ अन्हुमुल अज़ाब, इनसे अज़ाब जो है वो बिल्कुल भी कम नहीं किया जाएगा, वला हुम युंसरून, और ना ही ये मदद किए जाएंगे, इनकी कोई भी मदद नहीं की जाएगी। यहाँ पर जो है वो तीसरा खिताब खत्म हो गया है। चौथा खिताब जो है वो आयत नंबर 87 से लेकर और आयत नंबर 88 तक है, दो आयात पर मुश्तमिल है। और इसके अंदर क्या है, इसके अंदर खबासतों में तरक्की, खबासतों में तरक्की, तरक्की का मतलब होता है कि कम तर दर्जे से ऊंचे दर्जे की तरफ जाना। तो पीछे इनके जिन जराइम का तस्करा हुआ, अब जो है वो उससे उनसे बड़े जराइम का तस्करा होगा, और वो क्या है, अंबिया को कत्ल करना और अंबिया की तकसीब करना, अंबिया को कत्ल करना और अंबिया की तकसीब करना। जी ये पढ़ लें, चौथा खिताब या इसको कल पे डाल दें सर जैसे आपको मुनासिब लगे। चलें इसको हम कल इंशाल्लाह पढ़ लेंगे। यहाँ पर जो बहन ने सवाल किया है कि क्या ये उन लोगों के लिए है जान बूझ के और जानते बूझते अल्लाह ताला के अहकाम, देखिए बात यह है कि तो अल्लाह ताला के अहकाम हैं वो तो अमूमी है, ऐसा नहीं है कि एक जुर्म पर यहूद को तो सजा दी जाए और यहूद को जो है वो अल्लाह ताला वो उनके बारे में ये जिक्र करें कि उनके इस जुर्म से ऊपर जो है वो दुनिया में भी उनको जो है वो जलील और रुसवा किया गया और आखिरत में। लेकिन ईमान वाले जो कि उम्मत मुहम्मदी है उसके लिए जो है वो, उसके लिए सारे जो है वो रास्ते खुले हुए हों और वो जो है वो जो मर्जी करते रहे, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। हाँ ऐसा ज़रूर है कि अगर एक बंदा जो है वो कोशिश कर रहा है अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करने की और उसके बावजूद बाज़ चीज़ों में जो है वो सुस्ती हो जाती है, कोताही हो जाती है, तो ज़ाहिर है कि ऐसे बंदे का वो मामला नहीं है जो ऐसे शख्स का है जो अल्लाह ताला के अहकाम की अहमियत ही जिसके नज़दीक नहीं है। ज़ाहिर है इन दोनों में फ़र्क है, बंदा जो कि इस बात की ख्वाहिश करता है, दुआ भी करता है, कोशिश भी करता है कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी ना करे, लेकिन फिर वो बाज़ दफ़ा सोसाइटी के प्रेशर की वजह से, बाज़ दफ़ा नफ्स के हाथों मजबूर होके मुख्तलिफ वजूहात होती हैं, वो गुनाह कर बैठता है या किसी बुराई का इर्तिकाब कर लेता है इसमें, और वो बंदा जो कि धड़ल्ले से और सीने पर हाथ मार के अल्लाह ताला की नाफरमानी का इर्तिकाब करता है और फिर से नाफरमानी का इंतकाब नहीं करता, उसकी फिर वो उसको इंस्टाग्राम पे भी लगाता है, उसको फेसबुक पे भी लगाता है, तो जाहिर है इन दोनों लोगों में फ़र्क है, इन दोनों लोगों में फ़र्क है और इन दोनों लोगों के सजा में भी फ़र्क है और इन दोनों लोगों का मामला जो है वो मुख्तलिफ है। ठीक है, लेकिन अमूमी तौर पर कायदा और कानून यही है कि जो बंदा अल्लाह ताला के अहकाम में से बास को मान ले और बास को छोड़ दे ये बहुत बड़ा जुर्म है, और ये इस वईद में फिर शामिल है। ठीक है, अगर इंसान
بعض اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل پیرا نہ ہو نہ نہ ہو پا رہا ہو نہ عمل کر پا رہا ہو تو تب بھی اس کا جو رویہ ہے وہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنی بے عملی کو جسٹیفائی کرے, بلکہ اس کا رویہ یہی ہونا چاہیے کہ بھائی یہ میری کمزوری ہے, میری کوتاہی ہے, اور انسان اس پر اللہ تعالیٰ سے توفیق کا سوال بھی کرے, اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے استعانت کرے کہ اے اللہ تو میری مدد کر کہ میں اس گناہ کو چھوڑ سکوں, اے اللہ تو میری مدد کر کہ میں آپ کی یہ جو فرما برداری ہے یہ میں کر سکوں. تو انسان کا اگر یہ رویہ ہو تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو توفیق بھی ضرور دیتے ہیں, اور اس بندے کے مقابلے میں وہ بندہ جو کہ اپنی کوتاہی اور اپنی سستی کو جسٹیفائی کرتا ہے, اور اس کے لیے پھر وہ تلاش کرتا ہے کہ کوئی ایسا مجھے مل جائے جہاں پر مجھے جو ہے وہ میرے ان کاموں کی جو ہے وہ تائید ہو جائے. تو یہ اس ان دونوں طرح کے رویوں میں فرق ہے. تو ان میں سے جو پہلا رویہ ہے انسان کو چاہیے کہ وہ یہی رویہ اپنائے اور دوسرے رویے سے بچے. انشاءاللہ کل آگے پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.